हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल। ये मेरे चैनल का फर्स्ट वीडियो है जो कि एक स्टार्टर है और मेरे चैनल का नाम है यमी लैब। तो ये जो स्टार्टर है इसको मैंने बनाया है सोयाबीन और पनीर को यूज़ करके, जिसका मैंने नाम दिया है सोया पनीर स्पेशल स्टार्टर, जिसे आप सॉस के साथ, चाय कॉफ़ी के साथ शाम के नाश्ते में सर्व कर सकते हैं, या कभी कोई पार्टी वगैरह घर पे कर रहे हैं, ऑर्गेनाइज़ कर रहे हैं, उसके लिए भी बना सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी है और आप इसको ज़रूर एक बार ट्राई करिएगा और मुझे बताइएगा कि आपको ये कैसा लगा, और मुझे कमेंट्स ज़रूर करिएगा ताकि मुझे नेक्स्ट वीडियो बनाने के लिए इंस्पिरेशंस मिल सके और सजेशंस भी दीजिएगा। थैंक यू। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए इसमें हमने क्या क्या सब्जियां ले रखी हैं। इसमें मैंने एक छोटा टुकड़ा अदरक का ले रखा है, लहसुन ले रखा है, एक बिग साइज़ का हमने प्याज ले रखा है, 2 स्मॉल साइज़ के हमने टमाटर ले रखे हैं, टमाटर ले रखे हैं, 2 हरी मिर्ची ले रखी है और शिमला मिर्च ले रखा है एक बड़े साइज का। तो इनको हम कट करेंगे, वो मैं बताती हूँ कैसे करना है। ये ले रखा है मैंने बेसन, सोयाबीन छोटे साइज़ के हैं, और ये मक्के का आटा, छोटे छोटे टुकड़े मैंने पनीर के भी कर रखे हैं, हल्दी, ये हल्दी है। उसके बाद मैंने लिया है लाल मिर्च पाउडर, फिर कश्मीरी लाल मिर्च, गरम मसाला, और ये मैंने थोड़ा सा चिकन तंदूरी मसाला ले रखा है। आप इसे नहीं भी लेंगे तो कोई बात नहीं। ये अमचूर पाउडर है, और इसके बाद मैंने लिया है सॉल्ट, नमक, और मैं जो इसकी मात्रा है उसको मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ से देख लीजिएगा। तो ये हमने कट कर लिया है, जिसमें आप देख सकते हैं हरी मिर्ची को और लहसुन और अदरक को मैंने बहुत महीन कट किया, बहुत फाइन कट कर रखा है। जबकि जो शिमला मिर्च है और टोमेटो यानी टमाटर और प्याज है उसको थोड़े बड़े साइज़ में कट कर रखा है, क्योंकि इसे हमें स्टिक में ये यूज़ करना है, इसलिए हम थोड़ा बड़ा साइज़ कट करेंगे। अब हम एक बॉल लेंगे, इसमें हम मिक्सिंग स्टार्ट करेंगे। तो ये जो मैंने पनीर के टुकड़े ले रखे हैं, हल्के से मैंने इसको फ्राई कर रखे हैं, बहुत हल्का ही, बहुत ज़्यादा नहीं। अब इसमें मैंने सोयाबीन ऐड किया और सारे मसाले जितने भी हमने बताए थे एक एक करके या एक साथ इसमें हम मिक्स कर देंगे। तो इसमें मैंने सारे मसाले डाल रही हूँ। नमक आप अपने अकॉर्डिंग रखिएगा। और ये जो भी मैंने आटा जो भी यूज़ किया था, बेसन या मक्के का आटा, सारी चीज़ें में जितनी चीज़ें जो सब्जियां हैं सब कुछ सब ऐड कर देंगे इसमें। अब ये सूखा है तो इसमें थोड़ा थोड़ा हम पानी मिलाते जाएंगे, ज़्यादा एक बार में मत मिलाइएगा, थोड़ा थोड़ा करके मिलाइएगा, और इसे इस तरह से। इसके बाद इसमें हम सारी सब्जियां मिक्स कर देंगे और अच्छी तरह से फोल्ड कर लेंगे ताकि सारा मसाला जो है अच्छी तरह से सारी सब्जियों को लपेट ले, मिक्स हो जाए अच्छी तरह से। और इसे फोल्ड करते हुए हम मिक्स करेंगे। अगर आपको पानी की ज़रा भी ज़रूरत लगती है तो हल्का हल्का करके थोड़ा थोड़ा करके पानी डाल के इसे अच्छी तरह से मिक्स कर सकते हैं। फिर इस तरह से मिक्स होने के बाद इसको हम ढक के रख देंगे 15 से 20 मिनट के लिए, ताकि इसमें जो भी फ्लेवर है अच्छी तरह से सारी सब्जियों में मिक्स हो जाए। तो अब 15 से 20 मिनट हो चुका है। इसे अब हम ओपन करेंगे और हल्का सा इसे चला देंगे, और इसके बाद हम इसे फ्राई करने की तैयारी करेंगे। अब हम टूथपिक लेंगे और इसमें सारी सब्जियां जो हैं कम से कम एक पीस उसमें हम लगाएंगे, और मैंने कम से कम 1 पीस पनीर और 1 पीस सोयाबीन ले रखी है। आप अपने मर्ज़ी के अकॉर्डिंग इसमें लगा सकते हैं। तो हमने सारी जितनी सब्जियां थी उनको टूथपिक में लगा के तैयार कर लिया है। अब हमने फ्राई करेंगे। देखिए कितनी प्यारी लग रही हैं, रंग बिरंगी सी। हमने यहाँ पे छोटा सा स्मॉल साइज़ का ग्रिल तवा लिया है। आप कोई भी ले सकते हैं, नॉन स्टिकी ज़्यादा बेटर होगा। तो आप इसमें ऑयल या फिर ऐसे थोड़ा सा ले सकते हैं, या फिर आप इसे ब्रश से हल्का सा ग्रीस कर सकते हैं। नॉन स्टिकी में वैसे भी ज़्यादा ऑयल नहीं लगता है। तो हम यहाँ पे 1 बाय 1 इसको रख देंगे जो हमने स्टार्टर स्टिक में लगा रखा है। आप केयरफुली रखिएगा। ये जब हीट हो जाए, गर्म हो जाए तेल, तो इसे मीडियम या लो फ्लेम पे करके तब इसे रखिएगा।
तो जितनी आ जाएंगी हम उसको इसमें रख देंगे और थोड़ी थोड़ी देर में इसे पलटते रहेंगे। वन साइड हो गया है, अब हम दूसरे साइड इसे पलट देंगे। बहुत केयरफुली पलटिएगा, अगर हाथ से आप ना कर सके तो किसी चिमटे वगैरह की या स्पून वगैरह की हेल्प से इसे पलटिएगा और इसे हल्का सुनहरे होने तक फ्राई करिएगा। तो फर्स्ट राउंड हमारा बनके तैयार है। हम इसे टिश्यू पेपर रखेंगे ताकि जो एक्स्ट्रा ऑयल है वो टिश्यू पेपर उसे सुखा दे। वैसे नॉन स्टिक यूज़ करने पे बहुत ज़्यादा ऑयल नहीं लगता है, बट फिर भी अगर ऐसा करते हैं तो ज़्यादा हेल्दी होगा। प्लेटिंग स्टार्ट करते हैं। तो इसको हमने सॉस के साथ सर्व किया है। सॉस के साथ ये बहुत ही यमी लगेगा और इसे आप चाय या कॉफ़ी के साथ ले सकते हैं। तो ये क्विक फास्ट पनीर और सोया स्टार्टर बनके तैयार है। आप लोग ज़रूर बनाइएगा और बताइएगा कि कैसा लगा। खाइए, सबको खिलाइए और ये फटाफट की रेसिपी है, आपका जब भी मन करे बना सकते हैं। तो शाम के समय बनाइए, सबको खिलाइए और मुझे फीडबैक ज़रूर दीजिए। तो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलती हूँ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, हैव अ गुड डे।